अभी मैंने ये ममुआरा से एक होटल है, वहाँ से ये रेड बिग बुल ली है। रेड बिग बुल जो कि मैंने इसका पैसा जो है वो कौन सी रेड बुल का ही दिया है, लेकिन ये बिग बुल का पैसा नहीं दिया था। और इसकी कुछ जो एक्सपायरी डेट थी वो भी बहुत करीबी थी। उसको पीने के बाद मेरी हालत खराब हो गई है। अब ओरिजिनल वाली हमें कहाँ मिलेगी वो देखना है। तो वैसे मैं देखने के बाद पहचान गया था, लेकिन अंधेरे में हम नहीं पहचान पाए थे। तो वैसे ट्राई तो कर रहा है पूरा कि एक भी रील वायर हो जाए, एक भी रील वायर हो जाए, एक भी हो जाए, पर साला एक भी वायर नहीं हो रहा। वेलकम टू माई लोग, वेलकम टू माई लोग गाइज। नॉट